ये सुबह सुबह बाइक बाहर निकाला है। ये साउंड चेक करो। अब कोल्ड स्टार्ट करता हूँ इसका। इसमें ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये पूरा कल पाइप चेंज करा है, एल बेंट पाइप। ये बड़ा 1700 का। ये साइलेंसर तो पहले से ले रखा था। साइलेंसर पूरा अपना एग्जॉस्ट सिस्टम चेंज है। तो इसका कोल्ड स्टार्ट चेक करो। कैसी साउंड बन रही है कमेंट करके बताना।